सिरमौर के मैदानी इलाकों की बात की जाए तो वहां पर बारिश ने जीना दुश्वार कर दिया है। बिल्कुल, और मैदानी इलाकों में बारिश की वजह से जनता परेशान है। अगर हम बात करें सिरमौर की, सिरमौर एक ऐसा इलाका है जहां पर बर्फ भी पड़ती है लेकिन बारिश भी निचले कुछ इलाकों में होती है। दरअसल सिरमौर 3 हिस्सों में बटा है। अगर हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले की बात की जाए, और सिरमौर जिले का जो इतिहास है वो और भी ज्यादा रोचक है शीना, वो भी हम दर्शकों को बताएंगे क्या इतिहास है सिरमौर जिले का, क्योंकि किताबें भी हैं इसको लेकर। लेकिन दर्शकों को ये बता दें कि सिरमौर जिला 3 हिस्सों में बटा है। सबसे पहले पर्वतीय क्षेत्र जो आता है, इसके बाद मध्य पर्वतीय क्षेत्र और उसके बाद मैदानी इलाका जहां आपको पांवटा साहिब, माजरा या धौलक कुआं के आसपास। तो चलिए दर्शकों को दिखाते हैं कि सिरमौर जिले में क्या कुछ अभी हाल है और मैदानी इलाकों में किस प्रकार से बारिश अपना कहर ढा रही है। पहाड़ों में पिछले कई दिनों से हो रही बारिश जहां किसानों के लिए संजीवनी बनी हुई है, तो वहीं पीडब्ल्यूडी विभाग के लिए बारिश आफत बनने लगी। बात अगर सिरमौर की करें तो 14 घंटों से बारिश का सिलसिला जारी है। इससे सिरमौर जिले के 23 मुख्य सड़कें बाधित हो गई हैं। अतिरिक्त उपायुक्त प्रियंका वर्मा ने कर्मचारियों को निर्देश दिए हैं कि बंद पड़े मार्गों को खोला जाए। कुछ हमारी लिंक रोड और जो डिस्ट्रिक्ट की जो रोड्स होती हैं, 23 रोड्स अभी ब्लॉक्ड हैं। वहाँ पे कार्रवाई की जा रही है। जैसे जैसे मौसम सुधरता जाएगा उनको भी धीरे धीरे खोल दिया जाएगा। अब तक का जो एस्टिमेटेड लॉस है जो पीडब्ल्यूडी की रोड्स और इन पे हुआ है वो 35 लाख तक का एस्टिमेटेड लॉस है। कोई जानमाल का नुकसान नहीं है, कोई भी कहीं फंसा नहीं है, स्ट्रैंडेड नहीं है। यहाँ से हमारे ऑफिस से सभी विभागों को निर्देश दे दिए गए हैं कि आप थोड़े से अलर्ट रहें और अपने जो जितने भी आपने सर्विसेज प्रोवाइड करनी है वो टाइमली सब तक पहुँच जाएं, और जहाँ जहाँ पे जो सर्विसेज रिस्टोर करनी है वो टाइमली आप रिस्टोर कर सकें। तो यहाँ से एडवाइजरी इशू हो चुकी है। पीडब्ल्यूडी कर्मचारी लगातार सड़कों को खुलवाने का काम कर रहे हैं। उम्मीद है कि जल्द ही बारिश बंद होगी और फिर से अपने कामकाजों पर लौटने लगेंगे। और बारिश बंद होने से लोक निर्माण विभाग की भी परेशानियां कुछ कम होंगी। सिरमौर से जितेंद्र ठाकुर की रिपोर्ट, खबरें अभी तक।